सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल चौहान ब्रोज और इस घंटे पर क्लिक कीजिए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। यो व्हाट्स अप गाइस, दिस इज रेत एंड दिस इज अक्की, और आज हम जा रहे हैं सदर बाजार, जहां एक्सप्लोर करेंगे फिडजेट स्पिनर। तो गाइस, इस वीडियो में हमने दिखाए हैं बहुत सारे फिडजेट स्पिनर जो आपने कभी देखे भी नहीं होंगे। उस टाइप के फिडजेट स्पिनर हैं। तो गाइस, आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे कैप्टन अमेरिका, आयरन मैन, इन सब के फिडजेट स्पिनर मिल जाएंगे आपको देखने के लिए। सो ये पूरा मार्केट टॉयज मार्केट है। ये तेलीवाला चौक पे पड़ेगा आपको। जब आप सदर बाजार में जाएंगे किसी से ये पूछ लीजिएगा तेलीवाला चौक कहाँ है, और हमने पूरा एड्रेस अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और गाइस, आपको जो दो स्क्रीन पर यूज़र नेम नज़र आ रहे हैं, आप उनको सर्च कीजिए और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए। सो गाइस, फॉलो कीजिए फॉर द लेटेस्ट अपडेट, फॉर द लेटेस्ट वीडियोस। रिमोट कंट्रोल है। और ये स्पाइडरमैन 130 कुछ करता भी चलता है। चलता छुप आवाज कर 450। कितना की है? 50 रुपए का। 35 के बाजार में 2,000 स्मूथ है, बिल्कुल स्मूथ। कम हो जाएंगे इसके कुछ? कम लग जाएंगे, कुछ कम हो जाएंगे थोड़े बहुत कर लो यार, बढ़िया लग रहा है। उसको डाल के रखो, देना है उसको देना है।
कितने का ये? 30 रुपये। 20? 30। मेटल में नहीं, मेटल में लोहे में। ये वाला कितने के हैं? 40 रुपये। ₹120 लगेगा, 35 रुपये। कितने लगेगा ना? रेट है 150। एक रेट है। लग तो बढ़िया रहा, स्मूथ चल रहा है। स्पिनर है, अलग अलग रेंज के हैं। 50 की है, 40 की है, ये 220 की है, ये 120 का है, ये 90 का है, ये 110 का है, 150 रुपये का है, सब है। मेट्रोल 30 रुपये। 200 रुपये चला ना, हम सब 50। लाइट वाले भी, लाइट वाला तुम पर ले लो, कितने का? 80। और मजबूत सा कोई स्टील का बिल्कुल? मजबूर का ये 120 रुपये का, पूरा स्टील मेटल है। पूरा मेटल है। हाँ, बीस पता लगता हाथ में है। है ना, 120 का। ये मेटल का ही है। हाँ, 25 रुपये बिकता है। ये कितने का? 220 रुपये का। मेटल का ही है। ये अच्छा है। चीज़ ही अच्छा है, बिकता है, अच्छा बिकता है। 250 रुपये का देखो पीस, ये 250 रुपये का पीस, पता लगता हाथ में चलता है। ये लग रहा है। सच में। हाँ, 250 रुपये घूमता भी देर जाते रहे है ना। का। हाँ, पता ही नहीं लगता हाथ में घूमता है। सेल डलता है, बटन दबाने से टॉर्च आती है और 4 फोटो, 4 करेक्टर, 4 तरीके की फोटो आएंगी। Hope you like this video. If you guys did, make sure please subscribe our YouTube channel. और गाइस आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, हम मीटअप की भी सोच रहे हैं, तो आप बताइए हमें कि कब मीटअप रखना चाहिए, तो आपके हिसाब से ही हम मीटअप रखेंगे।